रंग में है और यहाँ पर ब्लैक कबूतर, ब्लैक पिजन्स देखने को हमें मिले हैं। बहुत सुंदर से बहुत प्यारा है यहाँ का नज़ारा। बहुत ठंड है, मैंने इसलिए ज़्यादा कपड़े पहन लिए क्योंकि लेह में कैसा वेदर रहेगा। अगर गर्मी रहेगी तो रिमूव द जैकेट्स एंड अगर सर्दी रहेगी तो यही इतना सारा सामान लाद के एनीवे पर मज़ा आ रहा है। वादियाँ बहुत सुंदर है। बाय।